Hello students, welcome in our geography class. Today we are going to discuss about the population problem and also we discuss some solution related to the population problem. Students, overpopulation is an undesirable condition where the number of the existing human population exceeds the actual carrying capacity of the earth, right? ओवरपॉपुलेशन बेटा हमेशा से ही एक अनडिजायरेबल कंडीशन है जिसमें नंबर ऑफ एग्जिस्टिंग ह्यूमन जो हैं वो एक्सीड हो जाते हैं, जो नंबरिंग है पॉपुलेशन का वो इंक्रीज हो जाता है और फिर जो एक्चुअल कैरिंग पावर है अर्थ की, उस पॉपुलेशन को संभालने की जो शक्ति है अर्थ की, वो लगभग ख़त्म हो जाती है. तो द प्रॉब्लम ऑफ पॉपुलेशन इज बिकमिंग मोर सीरियस in the world and it's become serious problem every day. Day by day the population is increasing and even all developed countries are beginning to get worried about this. Population itna zyada increase ho gaya hai becha ki ek samasya ho gaya hai aur lagbhag har nation ab chinta vyakt karne laga hai is badhti hui population ko dekh kar. Students, population growth occurs due to some responsible reasons. Let us consider some of them. Due to the overpopulation, we will going to suffer by serious issues. Like in present times, the population of the world increasing rapidly, and if the world population remains growing at this rate, then it will become 1400 crore by 2040, and it is very serious. It means we doubled our population in coming some years. We are in 2020, and after only 20 years we are going to having the double population. That is a very serious issue, and if the population increasing at this rate, then we are having very limited resources. The quantity of natural resources that feed the population is very limited, we know that. And if the population is increasing day by day, the resources start decreasing. It reduced in comparison to population requirement. So this is a kind of issue, this is a kind of problem, right? आप सोचिए, अगर इसी एक्सट्रीमली हाई रेट से, इसी रैपिड ग्रोथ के साथ पॉपुलेशन बढ़ता गया, आज हम 2020 में हैं और 2040 आते आते एस्टिमेट्स कहते हैं कि अगर इसी रेट से पॉपुलेशन इंक्रीज होता है तो वी आर हैविंग डबल पॉपुलेशन, वी आर गेटिंग डबल पॉपुलेशन विद इन 20 ईयर्स. और अगर पॉपुलेशन बढ़ेगा तो रिसोर्सेज पर प्रेशर भी बढ़ेगा, जितना पॉपुलेशन उतना रिसोर्स का कंजप्शन, राइट? कंसंट्रेटेड डिस्ट्रीब्यूशन. स्टूडेंट, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन ऑन अर्थ इज नॉट यूनिफॉर्म, वी डिस्कस्ड. ड्यू टू सम फैक्टर्स द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन इज नॉट यूनिफॉर्म. पॉपुलेशन कंसंट्रेटेड एट अ स्मॉल पार्ट ऑफ लैंड. अगर आज हम देखें तो कुछ फिजिकल, कुछ क्लाइमेटिक कंडीशंस ऐसी हैं जिनकी वजह से पॉपुलेशन का कंसंट्रेशन बहुत ही कम लैंड एरिया पर है और बहुत बड़ा लैंड एरिया विदाउट पॉपुलेशन है. एंड डेटा सेज दैट 90% पॉपुलेशन ऑफ वर्ल्ड लिव्स एट 1/3 पार्ट ऑफ लैंड. एक तिहाई हिस्से पे जमीन के, अर्थ के 90% पॉपुलेशन जो है रह रहा है. And the burden of population is increasing day by day due to the growth in population. And due to increase in population, the standard of living in China, India, Korea, Pakistan, Indonesia is very low. These are some of the countries who are having very high population cover. China is the highest populated country in the world. On second position, India standing. So these countries are suffering. The standard of living is very low in these countries because due to the growing population, the resources are
getting decreases, right? Now, discouragement in uninhabited land. The area of uninhabited land is nearly 70% part of total area of Earth, and it is not hoped for human to be inhabited on such land in future. आज अगर हम देखें तो हमारे अर्थ का 70% जो टोटल एरिया है वो अनइनहैबिटेड है, जहाँ कोई ह्यूमन नहीं रहता. लेकिन हमारी कोई आशा भी नहीं है. वी आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ होप दैट इन फ्यूचर ह्यूमन स्टार्ट लिविंग दीज प्लेसेस, बिकॉज राइट नाउ दीज प्लेसेस आर अनइनहैबिटेड ड्यू टू सेवरल रीजंस. And these several reasons are same for today, for yesterday, for today and for tomorrow also. In problems में कोई changes नहीं आएगा, in factors पर कोई असर नहीं होगा. आज 70% जो land area है, जो vacant है, without human है, वो कारणों से है. Desert है, higher altitude पर है, या latitudinal extent काफी आई है. दीज आर सम ऑफ द रीजंस, और ये रीजंस हमेशा बने रहेंगे, राइट? नेचुरल एंड ह्यूमन रेस्ट्रिक्शंस. फैमिन जनरली स्प्रेड इन सच एरियाज वेयर फिजिकल रिसोर्सेज डू नॉट बियर द बर्डन ऑफ पॉपुलेशन. अब जानते हैं बच्चों कि फैमिन आमतौर पर उन्हीं जगह पर ज्यादा फैलता है जहां पर फिजिकल रिसोर्सेज उस फैमिन को बियर नहीं कर सकते. पॉपुलेशन वहां की इस बर्डन को झेल नहीं सकती. Due to poverty, standard of living goes so much down, and that death rate increases due to illness. And epidemic and population begins to decrease. Poverty की वजह से standard of living जो है, वो काफी नीचे जा रहा है. Death rate increase हो रही है. Illness, बीमारियाँ, epidemic, महामारियाँ, ये सब बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी हैं. So these are some of the issues related to the excessive population. Do we have any kind of solution of these problems? Yes, of course we have. Now let me discuss some of the solution to control the population, to control the problems of the population, right? Firstly, if we increase economic output by optimizing geographical resources, then surely the population, some impact goes on population, increasing population. हाउ स्टूडेंट्स, अगर हम लोग इकोनॉमिक आउटपुट को पूरे एंटायर जो ज्योग्राफिकल रिसोर्स है उनका फुलफिल ऑप्टिमाइजिंग यूज करके अगर इकोनॉमिक आउटपुट ले लेते हैं, इकोनॉमिकली जो आउटपुट आता है उसको इंक्रीज कर देते हैं, तो उसका असर कैसा होगा? ह्यूमन के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग पर उसका असर पड़ेगा. ह्यूमन की इकोनॉमिकल वैल्यू अगर इंक्रीज होगी तो उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज होगा, और वो फिर पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के बारे में. लेकिन कंट्रोल ऑन इंडस्ट्रियलाइजेशन, ट्रांसपोर्टेशन, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, माइनिंग प्रोग्रेस ऑफ इंडस्ट्री एंड मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, मैकेनाइजेशन, मैक्सिमम प्रोडक्शन ऑफ कोल, पेट्रोल एंड इलेक्ट्रिसिटी एक्सेट्रा इज एसेंशियल. आज ज़रूरी है, एक तरफ हम ये कह रहे हैं कि आज ज़रूरी है कि हम डेवलप होना चाहते हैं, लेकिन उसी डेवलपमेंट ने कहीं ना कहीं पॉपुलेशन को एक्सेस कर दिया है, इंक्रीज कर दिया है. तो ज़रूरी है कि वो सभी चीज़ें जिनकी वजह से पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है उन पर थोड़ा सा कंट्रोल लगाया जाए. कंट्रोल लगाया जाए इंडस्ट्रियलाइजेशन पे, कंट्रोल लगाया जाए ट्रांसपोर्टेशन पे, जो भी मीन्स है कम्युनिकेशन के उन पर, माइनिंग प्रोग्रेस, इंडस्ट्रीज, इन सब पे थोड़ा सा कंट्रोल जरूरी. देन इफ वी स्प्रेड ऑफ अवेयरनेस टू एजुकेशन, साइंस एंड टेक्निकल ट्रेनिंग, दिस ऑल्सो हेल्प अस टू रिड्यूस द पॉपुलेशन. अगर हम लोगों में अवेयरनेस इंक्रीज करें, उनको एजुकेट करें, उनको प्रॉब्लम से अवेयर कराएं कि बढ़ती हुई प्रॉब्लम जो है समस्या है, इसकी वजह से गरीबी है, इसकी वजह से इलिटरेसी है, इसकी वजह से रिसोर्सेज जो हैं वो डिक्रीज हैं, और लोगों की जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो इतना डाउन है, तो श्योरली आफ्टर गेटिंग द अवेयरनेस पीपल स्टार्ट using some measures to control the population, right? If we renew the agriculture, then the
प्रॉब्लम ऑफ पोल्यूशन इज ऑल्सो हैविंग सम सोल्यूशन। किस तरीके से? अगर हम एग्रीकल्चरली अपने देश को कैपेबल बना लें, सेल्फ सफिशिएंट बना लें, तो ज़रूर बढ़ती हुई पॉपुलेशन का भी अच्छे से भरण पोषण कर पाएंगे, राइट? पॉपुलेशन कंट्रोल करना वैसे तो ह्यूमन के हाथ में है, लेकिन अब जितनी फैमिली है उतनी पॉपुलेशन तो इंक्रीज होगी, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? उस पॉपुलेशन का जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसको मेंटेन करना, राइट? और वो कैसे मेंटेन होगा? जब हम रिसोर्सेज का फुल यूटिलाइजेशन करेंगे। ओशियंस आर ऑल्सो अ गुड सोर्स ऑफ रिसोर्सेज, एंड फॉर बेटर सर्वाइवल इफ वी यूज दीज ओशनिक रिसोर्सेज, then certainly, then surely we control the problems. Migration of population to uninhabited area, this is also a kind of solution. If we encourage the population regarding to shift in those places where the places earlier uninhabited, then this is also a kind of solution. अभी तक जो uninhabited areas हैं, अगर हम उनको भी ऑक्यूपाई करने के लिए लोगों को एनकरेज करें, उनको माइग्रेशन के लिए अग्री करवा लें, तो ये भी एक सलूशन हो सकता है। इसकी वजह से किसी एक ही जगह पर पॉपुलेशन का प्रेशर नहीं होगा, बल्कि वो प्रेशर जो है वो थोड़ा बट जाएगा, राइट? लास्ट, लेट मैरिज, फैमिली प्लानिंग एंड बर्थ कंट्रोल, दीज आर ऑल्सो सम ऑफ द सोल्यूशन पर इंक्रीजिंग पॉपुलेशन। अगर हम शादी की उम्र ही बढ़ा दें, अभी जो एज है 18 फॉर गर्ल्स एंड 21 फॉर बॉयज, वो इंक्रीज कर दें हम, तो इससे भी पॉपुलेशन कंट्रोल हो सकती है। अगर हम लोग गवर्नमेंट की पॉलिसीज को सीरियसली अडॉप्ट करें, जैसे चाइना क्या कर रहा है, हर फैमिली में, हमारे इंडिया में हम दो हमारे दो कॉन्सेप्ट, दे प्रेफर हम दो हमारा एक, दिस इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ सोल्यूशन, राइट? बर्थ कंट्रोल, इफ वुमेन्स अवेयर, इफ वुमेन कैन अवेयर बाय द प्रॉब्लम रिगार्डिंग द पॉपुलेशन इंक्रीज एंड दे स्टार्ट अडॉप्टिंग द मेजर्स रिगार्डिंग द बर्थ कंट्रोल, दिस इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ सोल्यूशन। बर्थ कंट्रोल का अगर उपाय अपनाया जाए, जो भी साइंटिफिक मेथड है उसको यूज किया जाए, दिस इज ऑल्सो अ काइंड ऑफ सोल्यूशन। होप यू अंडरस्टैंड दिस एंटायर कॉन्सेप्ट वेल। सो लेट अस मूव टू द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, एंड द नेम ऑफ द टॉपिक इज डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी। स्टूडेंट्स, demographic transition theory means, students, now the last topic of this chapter, demographic transition theory. Students, this theory is used to describe the population of an area and estimation of future population. ये जो theory है, transition मतलब changes, demography मतलब population, population में आने वाले changes पर related theory. ये थ्योरी यूज की जाती है पॉपुलेशन, किसी भी पर्टिकुलर एरिया के पॉपुलेशन को डिस्क्राइब करने के लिए, और डिस्क्राइब करने के लिए का कारण एस्टिमेशन पता करने के लिए कि फ्यूचर पॉपुलेशन में किस तरह के चेंजेस जो हैं वो आ सकते हैं। तो दिस थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन चेंज टेल अस दैट एज सून एज सोसाइटी, विलेज, फार्मर एंड अनट्रेन पर्सन स्टेप अप फॉरवर्ड्स एंड इट इज स्टेप अप टुवर्ड्स डेवलप्ड स्टेट and become literate, urban and industrial state. Then population of any regions changes from high birth rate and high death rate to low birth and low death rate. And this change in population takes place in different stages is called demographic transition cycle. Student, ये जो theory है, ये estimation लगाती है। इस theory की मदद से हम एस्टिमेट कर सकते हैं कि इन फ्यूचर किस तरह के चेंजेस आ सकते हैं। इसमें
पर्सन का इम्प्रूव होना जो होता है, यानी कि एक अनट्रेन्ड पर्सन ट्रेन बन सकता है इन फ्यूचर। अभी अगर कोई इलिटरेट है ही बिकम लिटरेट, द रूरल एरियाज टर्न्स इनटू अर्बन, द प्राइमरी स्टेजेस टर्न्स इनटू इंडस्ट्रियल स्टेज, एंड इफ अ रीजन हैविंग हाई बर्थ और हाई डेथ रेट दे आर शिफ्टेड टू लो बर्थ एंड लो डेथ रेट ऑल्सो। तो दिस चेंज इन पॉपुलेशन टेक्स प्लेस इज डिफरेंट स्टेजेस। और ये पॉपुलेशन का जो चेंज आएगा ऐसा नहीं कि अचानक से आ जाएगा, चेंज आया भी हुआ है और आगे आने की संभावनाएं भी हैं। एंड द एंटायर चेंजेस टेक्स प्लेस इन डिफरेंट स्टेजेस। तो हियर फाइव स्टेजेस ऑफ डेमोग्राफिक ट्रांजिशन शोज, राइट। सी द मैप, दिस कैन बी शोन बाय द फॉलोइंग। इलिटरेट बिकम एजुकेटेड इन फ्यूचर, रूरल एरियाज टर्न्स इंटू अर्बन एरियाज, फार्मर टर्न्स इंटू इंडस्ट्रियल वर्क। तो दिस इज कॉल्ड द डेमोग्राफिक ट्रांजिशन, पॉपुलेशन का डेमोग्राफिक ट्रांजिशन। एंड बाय स्टडिंग द थ्योरी एंड बाय स्टडिंग द हिस्ट्री ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ इन द वर्ल्ड, वी सी डिफरेंट स्टेजेस ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ। द यूनाइटेड नेशन हैज ऑल्सो एक्सप्रेस्ड its views on various stages, and this can be divided into five stages. The first stage shown high birth rate and high death rate. The time of second stage, it shows high birth rate, high death rate, but decreasing gradually. In third stage, high birth rate noticed, but medium death rate noticed as well. In the fourth stage, medium birth rate and low death rate notices. We are in the last stage, low birth rate and the low death rate recorded. So many world famous analysts have expressed their views on these stages of demographic transition theory, like Blacker, Simon, Bell, Gadofer. These are some of the scholars who express their ideas related to these theories. Now see the graph 3.2. This graph shows all the five stages. Here is first phase, second phase, third, fourth and fifth phase. And birth and death rate per 1000 per year given 0, 10, 20, 30, 40 and 50. In the first stage, the tribes of rainforest and Sudan, Congo, Ghana considered. Hamara world jab first stage mein tha, to us samay ज़्यादातर एरियाज में ट्राइबल पीपल रहते थे, एंड ये ट्राइबल पीपल्स रेन फॉरेस्ट एरिया से सूडान, कॉन्गो, घाना, इन एरियाज को शामिल किया जाता है। आज भी हम देखें तो ये एरियाज उसी फर्स्ट स्टेज में, इनमें कोई चेंजेस नहीं आया, पर अंगोला, रोडेशिया और सोमालिया ये सेकेंड फेज में आ गए हैं। सेकेंड फेज क्या था? यहाँ फर्स्ट फेज में हाई बर्थ रेट, हाई डेथ रेट, राइट, बट इन सेकेंड फेज हाई बर्थ रेट, हाई डेथ रेट, बट डिक्रीजिंग ग्रेजुअली। इसको चलो एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए पहले बर्थ रेट 100 था और डेथ रेट जो था वो भी 100 था, दोनों बढ़ रहा था, ठीक है। सेकेंड स्टेज में बर्थ रेट जो बढ़ रहा है वो 100 से 110 हो गया है, बट डेथ रेट जो है उसको भी बढ़ना था लेकिन ये 108 हो गया है। तो इफ वी कंपेयर अर्लियर then it increasing, but if we taking the rate of increasing then it decreases. So our second phase related to high birth and high death, but death is decreasing, notice decreasing. And the countries which are having that kind of situation are Angola, Rhodesia and Somalia. Right? Now come to the third phase. What the third phase says? In the third phase, high birth rate and medium death rate recorded. And this kind of situations found in Cuba, Sri Lanka, India and Kenya. It means in India also, we are having
हाई बर्थ रेट एंड मीडियम डेथ रेट। बर्थ रेट तो हाई है लेकिन मीडियम डेथ रेट है, बहुत ज़्यादा लोग मर नहीं रहे हैं। इन द फोर्थ फेज ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड एंड इजिप्ट रिकॉर्डेड एंड अकॉर्डिंग टू द फोर्थ फेज मीडियम बर्थ रेट एंड लो डेथ रेट रिकॉर्डेड। मीडियम बर्थ रेट एंड लो डेथ रेट। एंड विच कंट्री कंसिडर इन फोर्थ फेज? द ऑस्ट्रेलिया, द न्यूजीलैंड एंड द इजिप्ट। And the last phase, that is fifth phase, low birth rate and low death rate, right? And this kind of demographic transition found in Britain, Germany, Japan. Here birth rate is also low and death rate also low. So we can understand the five stages of the above diagram. At the first stage, both birth rate and death rate are at high level. Therefore, in these countries or regions, growth of population is very low. भाई first जो stage है वो क्या बता रहा है कि birth rate और death rate दोनों ही high level के हैं, और जब birth rate भी ऊंचा होता है, death rate भी ऊंचा होता है, तो उस country का जो growth है population का वो low होता है। And countries belong to this stage depend on agriculture. ज़्यादातर इस stage से belong करने वाली country agricultural sector से belong करती हैं। एंड अफ्रीका, सूडान, कॉन्गो, घाना, अंगोला, रोडेशिया, नाइजीरिया, ग्वाटेमाला बिलोंग्स टू दिस ग्रुप, राइट? एट द सेकेंड स्टेज बोथ बर्थ एंड डेथ रेट आर हाई, बट ड्यू टू द डेवलपमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज डेथ रेट अपीयर टू बी डिक्रीजिंग। सेकेंड स्टेज में क्या हो रहा है, बर्थ रेट भी बढ़ रहा है, इंक्रीजिंग है, डेथ रेट भी इंक्रीजिंग है, लेकिन इन कंपेरिजन टू अर्लियर इंक्रीमेंट the death rate is lower. And what are the reason behind the less death rate? The better health facility, the development of health services. So in most of the countries of African continent, the country that was at first stage up to 2018 are now in this stage. ज़्यादातर country Africa की जो 2018 से तक first stage में थी, अब वो transfer हो गई हैं, ट्रांजिशन हो गया है उनमें डेमोग्राफी का, और वो सेकेंड स्टेज में आ गई है, राइट? नाउ एट द थर्ड स्टेज देयर इज हाई बर्थ रेट एंड मीडियम डेथ रेट, हेंस रैपिड ग्रोथ इन पॉपुलेशन टेक्स प्लेस। पॉपुलेशन क्या होगा, ग्रो करेगा, और ऐसे स्टेजेस कहाँ देखने को मिलेंगे, सभी जो नॉर्दर्न स्टेट है इंडिया के, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, इन एरियाज में, राइट? At fourth stage, birth rate is medium and death rate is low. New Zealand, Australia, Chile, Argentina, USA, Malaysia, Thailand, China and Bangladesh, they all are having the transition of fourth stage, where the birth rate is medium and death rate is low due to the development in scientific belongings. And in the last and the fifth stage, there is low birth rate and low death rate considered. और इस situation में क्या होता है, एक constant fear बना रहता है population के decrease होने का, और ऐसा fear कहाँ देखने को मिला है, सभी western Europe की जो countries हैं उनमें, Japan में, ये countries जो हैं ये fifth stage तक पहुँच चुकी हैं, जहाँ पर human जो power है, ह्यूमन पावर ऑफ द नेशन बिकम्स वीक, ह्यूमन पावर कमजोर पड़ रही है। फॉर एग्जाम्पल द पॉपुलेशन ऑफ रशिया इन 1990 वॉज 1480 लाख, एंड दैट डिक्रीज टू 1420। पहले रशिया की 1990 में पॉपुलेशन 1480 था, जो कि कम होकर के 1420 हो गया है, एंड द पॉसिबिलिटी इज दैट इट विल डिमिनिश टू 1330 इन 2020। इट मीन्स इन रशिया they receive the low rate of death and low rate of birth. The population is decreasing day by day. And this is also a kind of adverse situation. ये भी एक adverse situation है. बेटा सिर्फ population का बढ़ना ही negative factor नहीं होता. Population का decrease होना भी negative factor है. Population बढ़ती है तो समस्या है. Population बढ़ने से
अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी और जाने तमाम तरह की परेशानियाँ होंगी। लेकिन अगर पॉपुलेशन घट रहा है और बहुत तेज़ी से घट रहा है तो ये भी नेगेटिव फैक्टर है, क्योंकि ह्यूमन खुद एक रिसोर्स है और अगर किसी देश में ह्यूमन रिसोर्स नहीं है या कम होता जा रहा है तो ये इस तरह से भी एक समस्या क्रिएट करेगी। और जो कि आजकल फेस किया भी जा रहा है, वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं यूरोप की, उनमें रशिया में और जापान में, वहाँ लगातार बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों ही डिक्रीज हो रहे हैं। और अगर बर्थ रेट डिक्रीज हो रही है तो नई पॉपुलेशन आ नहीं रही है, और फिर इससे क्या होगा, इससे जो एज स्ट्रक्चर है उसका थर्ड स्ट्रक्चर वाला पॉपुलेशन जो है वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। कौन सा होता है थर्ड स्ट्रक्चर? द पीपल हु बिलोंग्स टू अबव 60 ईयर्स, राइट? एंड मोस्टली द पीपल्स ऑफ अबव 60 ईयर्स, दे आर लाइबिलिटी टू द कंट्री, दे आर नॉट जनरेटिंग द इनकम। अपने लिए इन्हें जितना करना था इन्होंने अपने वर्किंग स्टेज में कर लिया है, अब इनकी क्षमता नहीं रह जाएगी उतनी। एक समय के साथ ह्यूमन की जो कैपेसिटी है वर्किंग की वो डिक्रीज हो जाती है, और इसीलिए जो वर्किंग पॉपुलेशन है दैट इज कॉल्ड द एसेट फॉर द कंट्री। और अगर इस तरह की फिफ्थ स्टेज आ जाए डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की तो इट इज ऑल्सो नॉट गुड फॉर एनी कंट्री। Now hope you understand entire topic well. This is the last video of this chapter. Thank you and have a nice day. Students, if you are having any kind of doubt, question, then you can message me. Thank you.